नमस्कार, इंडिया वॉइस देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ शिवम दुबे। इंडिया वॉइस के खास कार्यक्रम खबर दिनभर में आप सबका स्वागत है। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे वस्तु और सेवा कर यानी जीएसटी काउंसिल की 53वीं यानी 53 मीटिंग शनिवार को संपन्न। इस मीटिंग के बाद केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने मीटिंग के मिनट्स की जानकारी और अहम फैसलों के बारे में उन्होंने कहा कि सोलर कूलर कुकर पर 12% जीएसटी लगाने को मंजूरी दे दी गई। दूध के डिब्बों और सोलर कुकर पर 12% टैक्स लगेगा। तो वहीं जीएसटी अधिनियम की धारा 73 के तहत यानी 73 के तहत सेक्शन 73 के तहत जारी किए गए डिमांड नोटिस के लिए ब्याज और जुर्माना माफ करने की सिफारिश की गई और इसके अलावा फेक इनवॉइस पर रोक लगाने के लिए चरणबद्ध तरीके से पूरे देश में बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन लागू किया जाएगा। सी टुडे वी डिडंट डिस्कस अबाउट इट बट आई एम स्टिल आंसरिंग योर क्वेश्चन ओनली टू से दैट पेट्रोल एंड डीजल इवन व्हेन जीएसटी वाज इंप्लीमेंटेड आई डिस्टिंक्टली रिमेंबर सीनियर मिनिस्टर देन श्री अरुण जेटली टॉकिंग अबाउट इट that the proviso exists already in the act, meaning GST, petrol and diesel can be handled, for which the law has been already embedded. So what is pending is, once the states agree, in the council they have to decide what will be the rate of taxation. Once that decision is taken, it will be put into the act. So, the indication or the intent of the central government, even as the GST was implemented, was eventually sometime petrol and diesel can be brought into the GST. Then we didn't have to go and amend the law and everything else. The provision has already been made that it can be brought into GST. The one and only decision which is therefore expected is for the states to agree and come into the GST Council and then decide what rate they will agree on. So at the moment, the intention of the GST as it was brought in by Shri Arun Jaitley is to have the petrol and diesel in GST. It is up to the states now to say, all right, we'll all come together and get into GST. Therefore, come into the council and then decide on what will be the rate. So, the intent of the central government and intent of my late predecessor was clear. We want the GST to include petrol and diesel, but it's up to the states. Clarifications issued by the Fitment Committee, they have issued quite a few, but I'm highlighting one or two. Council recommended to prescribe a uniform rate of 12% on all milk cans, meaning steel, iron, aluminium, which are irrespective of the use. They are called milk cans, but wherever they are used, that will be the rate applicable so that no disputes arise out of it. They have a standard shape, so that will determine what is a milk can and what is not. Then Council also recommended to prescribe a uniform GST rate of 12% on all carton boxes and cases of both corrugated and non-corrugated paper or paper board. This will in particular help the apple growers of Himachal Pradesh, the apple growers of J&K, whose request it has been for quite some time. The Fitment Committee has also recommended it. वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बांग्लादेशी प्रधानमंत्री शेख हसीना के साथ संयुक्त यानी साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया। इसमें प्रधानमंत्री मोदी ने घोषणा की कि भारत ई मेडिकल वीजा सुविधा प्रदान करना शुरू करेगा ताकि चिकित्सा उपचार चाहने वाले बांग्लादेशी भारत आ सकें। सुनिए। दोनों देशों के डेलीगेट्स, मीडिया के हमारे साथी, नमस्कार। मैं प्रधानमंत्री शेख हसीना जी का और उनके प्रतिनिधिमंडल का हार्दिक स्वागत करता हूं। वैसे तो पिछले लगभग एक वर्ष में हम 10 बार मिले हैं, लेकिन आज की मुलाकात विशेष है।
क्योंकि हमारी सरकार के तीसरे कार्यकाल में प्रधानमंत्री शेख हसीना जी हमारी पहली स्टेट गेस्ट है। फ्रेंड्स, बांग्लादेश हमारी नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी, एक्ट ईस्ट पॉलिसी, विजन सागर और इंडो पैसिफिक विजन के संगम पर स्थित है। बांग्लादेश हमारी नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी, एक्ट ईस्ट पॉलिसी, विजन सागर और इंडो पैसिफिक विजन के संगम पर स्थित है। पिछले एक ही वर्ष में हमने साथ मिलकर लोक कल्याण के अनेक महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट्स को पूरा किया है। अखौड़ा अगरतला के बीच भारत बांग्लादेश का छठा क्रॉस बॉर्डर रेल लिंक शुरू हो गया है। खुलना मोंगला पोर्ट द्वारा भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों के लिए कार्गो सुविधा शुरू की गई है। मोंगला पोर्ट को पहली बार रेल से जोड़ा गया है। 1320 मेगावाट मैत्री थर्मल पावर प्लांट के दोनों यूनिट्स ने बिजली उत्पादन शुरू कर दिया है। दोनों देशों के बीच भारतीय रुपये में ट्रेड की शुरुआत हुई है। भारत बांग्लादेश के बीच गंगा नदी पर दुनिया की सबसे लंबी रिवर क्रूज को सफलतापूर्वक पूरा किया गया है। भारत बांग्लादेश के बीच पहली क्रॉस बॉर्डर फ्रेंडशिप पाइपलाइन पूरी की गई है। भारतीय ग्रिड से होते हुए नेपाल से बांग्लादेश तक बिजली निर्यात ऊर्जा क्षेत्र में सब रीजनल सहयोग का पहला उदाहरण बना है। एक ही वर्ष में इतने सारे एरियाज में इतने बड़े इनिशिएटिव्स को जमीन पर उतारना हमारे संबंधों के स्पीड और स्केल को दर्शाता है। हमारे संबंधों की नींव है। हमने स्कॉलरशिप, ट्रेनिंग और कैपेसिटी बिल्डिंग को और बढ़ाने का निर्णय लिया है। मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए बांग्लादेश से भारत आने वाले लोगों के लिए भारत ई मेडिकल वीजा सुविधा शुरू करेगा। बांग्लादेश के उत्तर पश्चिम क्षेत्र के लोगों की सुविधा के लिए हमने रंगपुर में एक नया असिस्टेंट हाई कमीशन खोलने का निर्णय लिया है। आज शाम के क्रिकेट वर्ल्ड कप मैच के लिए मैं दोनों टीमों को अपनी शुभकामनाएं देता हूं। फ्रेंड्स, बांग्लादेश भारत का सबसे बड़ा डेवलपमेंट पार्टनर है और बांग्लादेश के साथ अपने संबंधों को हम अत्यधिक प्राथमिकता देते हैं। मैं बंगबंधु के स्थिर, समृद्ध और प्रगतिशील बांग्लादेश के विजन को सरकार साकार करने में भारत की प्रतिबद्धता को दोहराता हूं। 2026 में बांग्लादेश डेवलपिंग कंट्री बनने जा रहा है। सोनार बांग्ला को नेतृत्व देने के लिए मैं प्रधानमंत्री शेख हसीना जी का अभिनंदन करता हूं। मुझे पूरा विश्वास है कि हम साथ मिलकर विकसित भारत 2047 और स्मार्ट बांग्लादेश 2041 के संकल्पों को सिद्धि तक ले जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। दोनों देशों के बीच भारतीय रुपये में ट्रेड की शुरुआत हुई है। भारत बांग्लादेश के बीच गंगा नदी पर दुनिया की सबसे लंबी रिवर क्रूज को सफलतापूर्वक पूरा किया गया है। भारत बांग्लादेश के बीच पहली क्रॉस बॉर्डर फ्रेंडशिप पाइपलाइन पूरी की गई है। खबरों में आगे बढ़ेंगे। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी ने लोकसभा चुनाव में
राज्य में बीजेपी के निराशाजनक प्रदर्शन की नैतिक जिम्मेदारी ली है और हार की वजह भी बताई। अब पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो फैसला लेंगे उसी के मुताबिक भूपेंद्र चौधरी कार्य करेंगे। बीजेपी मुख्यालय में पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से भूपेंद्र चौधरी की करीब आधे घंटे तक मुलाकात हुई। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, उत्तर प्रदेश के भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी और जगत प्रसाद नड्डा, जेपी नड्डा, दोनों की मुलाकात। वहीं अयोध्या में श्री राम प्रभु के विराजमान हो जाने के बाद हर कोई बेहद खुश है कि भगवान मंदिर में आ गए, विराजमान हो गए, और इससे कुछ लोग इतने खुश हो गए हैं कि उन्होंने अब अपना सारा काम भगवान श्री राम के भरोसे ही छोड़ दिया है। जी हां, इंडिया वॉइस की टीम ने जब ग्राउंड जीरो पर उतरकर अयोध्या की सुरक्षा का जायजा लिया तो सुरक्षा के नाम पर बस लगभग से तमाम रुदौली के चौराहे तिराहे खाली मिले। हालांकि इक्का दुक्का जगहों पर पुलिस और होमगार्ड के जवान तैनात नहीं मिले, वरना लगभग पूरा रुदौली इलाके में पुलिस कहीं भी नजर नहीं आई। पुलिस चौकी भी रात को खाली मिली, जिससे अयोध्या की सुरक्षा पर बड़ा सवाल खड़ा होता है कि क्या पुलिस वालों के भगवान के आने से अयोध्या की सुरक्षा को उनके भरोसे ही छोड़ दिया जाए। आइए आपको दिखाते हैं कि आखिर कहां कहां रुदौली में पुलिस वाले रात को नदारद थे, गायब थे। ग्राउंड जीरो पर इंडिया वॉइस की टीम उतरी तो हमारे सहयोगी विनय मिश्रा को क्या कुछ दिखा, आइए हम आपको दिखाते हैं। रुदौली सर्कल के अंतर्गत जो है रुदौली पुलिस जो है कितनी सतर्क है सुरक्षा व्यवस्था को लेकर के, कि आम जनता जो जिस भरोसे से जो है रात में आराम से नींद की चैन की नींद सोती है, तो उसी का रियलिटी जानने के लिए जो है इंडिया वाइस की टीम जो है सुजागंज इलाके में है। और रात के लगभग एक बजने को है, मैं कैमरा पर्सन से कहूंगा कि दिखाए कि आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि रात के एक बजे हुए हैं और इंडिया वाइस की टीम जो है सड़कों पे है और देख सकते हैं दूर तक की बिल्कुल सन्नाटा पसरा हुआ है और सुजागंज पुलिस चौकी के चंद कदमों पे है। और ये जो रास्ता जो है बालू घाट को जाता है और ये चौराहा टाइप में है, तो यहाँ पे कोई भी पुलिस कर्मी यहाँ पे मौजूद नहीं है और कुछ लोग भी यहाँ पे हैं, उनसे हम बात करते हैं कहाँ से आ रहे हैं। कोई पुलिस कर्मी आप लोगों को मिला? हमको कोई पुलिस कर्मी नहीं मिला, हम लोग अयोध्या से आ रहे हैं सर। ओ, हम यहाँ नियामतगंज आ रहे हैं। नहीं, कहीं नहीं मिला, कहीं रास्ते में हमको नहीं मिला। मिलनी चाहिए सर, क्यों नहीं मिलनी चाहिए, सुरक्षा के लिए तो मिलनी चाहिए ना। कोई दुर्घटना कहीं भी कुछ भी हो सकता है, नाइट में चल रहे हैं हम लोग। तो क्या मांग करते हैं? मांग यही करते हैं कि सुरक्षा दी जाए। और लापरवाही मानेंगे पुलिसकर्मी? जी क्यों नहीं, लापरवाही तो है ही है। यहाँ पे कह रहे हैं कि होना चाहिए व्यवस्था, रात में कुछ भी हो जाए कोई दिक्कत तो देखभाल होना चाहिए ना। तो लापरवाही है पुलिस? हाँ है ना सर। कितना टाइम हो रहा है? अभी तो एक बज रहे हैं सर, 1:03 हो गए। सन्नाटा है? हाँ सन्नाटा है ना। पुलिसकर्मी कहीं नहीं जा रहा था? नहीं। तो यहाँ पे जो आम जनता भी है, कुछ लोग जो है अयोध्या से दर्शन करके जो वापस अपने घरों को जा रहे हैं, उनका भी साफ तौर पे कहना है कि यहाँ पे कोई भी पुलिसकर्मी नहीं तैनात है, जबकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का भी यही आदेश है। कानून व्यवस्था कितनी सुदृढ़ हो, लेकिन कानून व्यवस्था जो है रुदौली पुलिस की जो है यहाँ पे फेल होती ही नजर आ रही है। वजह यह है कि सुरक्षा की दृष्टि से जो है आम जनता अपने घरों में आराम से नींद की सोती है, अगर वारदात कोई घट जाती है तो कोई भी पुलिसकर्मी यहाँ पे सुजागंज क्षेत्र में नहीं दिखाई दिया रही है। कहीं पे कोई पुलिसकर्मी सुजागंज में देखने को मिला? नहीं मिला सर, सुजागंज से लेकर थाने तक कोई पुलिस वाला नहीं मिला। मिलना चाहिए साहब, मिलना क्यों नहीं चाहिए, कहीं गाड़ी लड़ जाए कोई बात हो जाए तो इसका टैक्स भरा जाता है, सब कुछ जा रहा है, इसका कौन रक्षा करेगा? अगर आम जनता के साथ कोई लूट की घटना घट जाती है तो कहीं पे कोई पुलिसकर्मी मौजूद होना चाहिए, तुरंत आना चाहिए, उसका कम से कम हेल्प करना चाहिए। अच्छा, ये सुजागंज है, कहीं कोई पुलिसकर्मी बैठा है? साहब नहीं बैठा है। होना चाहिए? होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए भाई। वहां से गाड़ी लेकर आए, अगर हम इधर पहुंच चार आदमी देखे तो आके टंकी पे लगा दिए, आराम से घंटा खंड रुके, टायर थंभा लिए, फिर अपना हमारे चलते परे। क्या नाम पता है? हमारा संतोष कुमार यादव। तो यहाँ पे जो संतोष कुमार यादव हैं ड्राइवर, उनका भी साफ तौर पे कहना है कि सुजागंज पुलिस चौकी के सामने ही खड़े हैं और सन्नाटा पसरा हुआ है,
बाजार में कोई भी पुलिसकर्मी मौजूद नहीं मिला, तो ये भारी लापरवाही जो है पुलिसकर्मियों की यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो इंडिया वाइस की टीम जो है इस समय सुजागंज चौकी पे है। मैं यहाँ पे कैमरा पर्सन से कहूंगा कि दिखाए कि आप देख सकते हैं कि चिपली चौकी सुजागंज है और यहाँ पे सन्नाटा पसरा हुआ है। अगर कोई पीड़ित यहाँ पे आता है तो यहाँ पे बिल्कुल सन्नाटा पसरा हुआ, कोई भी पुलिसकर्मी यहाँ पे मौके पे मौजूद नहीं है। और इस समय इंडिया वाइस की टीम जो है पुलिस चौकी पे है और लगभग 1:15 बजने को है, लेकिन यहाँ पे कोई भी पुलिसकर्मी नजर नहीं आ रहा है। तो इंडिया वाइस की टीम ने जो है रुदौली कोतवाली अंतर्गत 4 पुलिस चौकियों का जो है रियलिटी चेक किया है और चेकिंग पॉइंट्स जो है उसका भी रियलिटी चेक किया गया है। तो रियलिटी चेक में जो चेक पॉइंट थे उस पर जो है पुलिसकर्मी तैनात नहीं मिले हैं। कुछ चेकिंग पॉइंट्स पे जो है पीआरडी के जवान ड्यूटी करते हुए पाए गए हैं। सर्राफा मंडी में जो है 112 की गाड़ी खड़ी हुई मिली और मीरापुर वार्ड में भी जो पीआरडी के जवान मिले और बारामासी पौसाले पे भी मिले हैं, लेकिन सर्राफा व्यवसायी के जो मंडी है जो टेढ़ी बाजार तिराहा है वहां पे कोई भी पुलिसकर्मी वहां पे नहीं मिला है। नाव बाजार चौराहा पे बिल्कुल इस तरीके से सन्नाटा पसरा हुआ है और किला चौकी के चौराहा है जो कटरा चौराहा है वहां पे भी कोई पुलिसकर्मी नहीं मिला है। और सुजागंज क्षेत्र का इलाका भी पूरी तरीके से सन्नाटा पसरा हुआ था और वहां के जो चौकी इंचार्ज है वो भी अपने चौकी पे वहां पे नहीं मिले हैं, बल्कि वो जो है आराम फरमा रहे हो या जो भी कर रहे हो। इसी तरीके से किला चौकी, नयगंज चौकी और भेलसर चौकी का भी हाल यहाँ पे देखने को मिला है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल उठता है कि जो सुरक्षा व्यवस्था है वो यहाँ पे पीआरडी के जवानों के ही भरोसे जो है यहाँ पे चल रही है। किसी भी चेकिंग पॉइंट्स पे जो है कोई भी पुलिसकर्मी वहां पे नहीं मिला है, ना चौकी इंचार्ज मिले हैं। तो ये अपने आप में बड़ा सवाल खड़ा करता है कि रुदौली इतनी बड़ी सर्किल क्षेत्र है और यहाँ पे जो है पीआरडी जवानों के भरोसे जो है सुरक्षा व्यवस्था चल रही है। उनके पास डंडे की के अलावा जो है असलहे नहीं है, जबकि अगर अपराधी कोई असलहा लेकर के कोई वारदात करके होता है तो कोई बड़ी घटना को अंजाम देकर के निकल सकता है, जो अपने आप में बड़ा सवाल खड़ा करता है। सहयोगी रमेश पांडे के साथ विनय मिश्रा। तो इंडिया वाइस की टीम जो है इस समय मीरापुर चेकिंग पॉइंट पे है और यहाँ पे जो है पुलिसकर्मी और होमगार्ड जो है तैनात मिले हैं। यहाँ पे मैं कैमरा पर्सन से कहूंगा कि यहाँ पे दिखाएं कि यहाँ पे देख सकते हैं कि ये दो जो है 112 नंबर के हैं, 2 पीआरडी के जवान यहाँ पे ड्यूटी करते हुए पाए गए हैं और यहाँ पे लगभग जो है चेकिंग पॉइंट जो है वो लगभग 10 से 12 के करीब बताए जा रहे हैं। कितने यहाँ पे चेकिंग पॉइंट है, आप लोग कितने लोग यहाँ पे ड्यूटी करते हैं? यहाँ तो 2 जने हैं साहब पीआरडी जवान, ये चीता वाले होते हैं जो ये इनका पॉइंट होता है, समय समय पर ये अपना चलते रहते हैं, हम लोग अस्थाई हैं साहब। अच्छा, सुरक्षा की व्यवस्था के लिए आप केवल यही डंडे सुरक्षा? जी जी, डंडे मिलते हैं लोग सुरक्षा के लिए, बंदूक नहीं मिलती है, डंडे मिलते हैं। तो कैसे सुरक्षा कर पाएंगे अगर कोई अपराधी अगर आ गया? अब डंडे से सर यही करेंगे, जो अध्यक्ष है वही करेंगे। अब असराह बंद हो गए सब पुराने वाले, अब ये डंडा मिलता है, डंडे से जो अपनी सुरक्षा कर पाएंगे करेंगे, और क्या करेंगे। तो डंडा पर्याप्त है? हाँ पर्याप्त, साथ देखा ना डंडा लगाए दिए हुए हैं, डंडा साथ में लिए हुए हैं। क्या नाम पड़ता है? फूलचंद यादव साहब, पीआरडी। तो ये पीआरडी के जो जवान है फूलचंद यादव, वो डंडा लेकर के जो सुरक्षा कर रहे हैं, जबकि जो अपकर अपराधी होते हैं तो उनके पास असलहे होते हैं, लेकिन इनको लोगों को असलहे की कोई सुविधा यहाँ पे नहीं दी गई है। अब ये जो बाकी और भी चेकिंग पॉइंट है उसका भी रियलिटी जो है इंडिया वाइज दिखाएगी। बुलेटिन में के छोटे से ब्रेक के लिए, खबरों का सिलसिला जारी है, फौरन लौट रहे हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका स्वागत है। मेरे साथ रुक करेंगे अगली खबर की ओर। दिल्ली की जल मंत्री आतिशी शुक्रवार से अनशन पर है। उन्होंने हरियाणा सरकार से दिल्ली वालों को उनके हक का पानी दिलाने की मांग को लेकर पानी सत्याग्रह शुरू किया। इस बीच शनिवार को आतिशी ने आरोप लगाया कि उनके सत्याग्रह स्थल पर कुछ लोग आए, उन पर हमला करने के लिए आए हुए थे वो लोग। आतिशी ने कहा कि वो किसी से डरने वाली नहीं है और अपना अनशन जारी रखेगी। मेरे अनशन का दूसरा दिन है। जैसा कि आप जानते हैं, दिल्ली में बहुत पानी की कमी है। इतनी भीषण गर्मी में जब दिल्ली वालों को ज़्यादा पानी चाहिए था, यहाँ पे पानी की कमी हो गई है। दिल्ली के पास अपना पानी नहीं है, दिल्ली में जो सारा पानी आता है वो पड़ोसी राज्यों से आता है। दिल्ली में कुल 1005 MGD पानी आता है जो दिल्ली के घरों में जाता है। इसमें से 613 MGD पानी हरियाणा से आता है, लेकिन पिछले कई हफ्तों से लगातार हरियाणा सिर्फ 513 MGD पानी भेज रहा है, यानी 100 MGD पानी, 100 मिलियन गैलन प्रति दिन पानी कम भेज रहा है।
एक MGD यानी 1 मिलियन गैलन पानी 28,500 लोगों को पानी देता है। यानी अगर हरियाणा 100 मिलियन गैलन पानी कम दे रहा है तो 28 लाख से ज़्यादा दिल्ली वालों को पानी नहीं मिलेगा। 28 लाख दिल्ली वाले बूंद बूंद पानी के लिए तरस रहे हैं। मैंने हर संभव रास्ता अपना के देख लिया, लेकिन जब किसी भी रास्ते से हरियाणा सरकार पानी देने को तैयार नहीं हुई तो मेरे पास अनशन पे बैठने के अलावा कोई रास्ता नहीं था। दिल्ली वाले इतने कष्ट में हैं, इतने परेशान हैं, एक एक बूंद पानी के लिए तरस रहे हैं। इसलिए मैं कल से अनशन पर बैठी हूँ। मैंने आज सुबह फिर से दिल्ली जल बोर्ड से सारे आंकड़े मंगवाए, लेकिन आज भी पानी की कमी बनी हुई है। कल पूरे दिन वहीं पेपर लीक के मामले में नए कानून होने पर बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी ने ट्वीट कर लिखा कि छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करना अब भारी पड़ेगा। साथ में उन्होंने कहा कि नया कानून लागू होने से अब पेपर लीक, भर्ती परीक्षा में अनियमितता जैसे अपराधों में शामिल लोगों के खिलाफ सरकार सख्त प्रावधानों के तहत कार्रवाई करेगी। अगली खबर अयोध्या से है, जहां उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव में बीजेपी की हार के बाद समीक्षा का दौर अब जारी है। इसी बीच अयोध्या की फैजाबाद सीट पर समीक्षा के दौरान जिलाधिकारी नीतीश कुमार और हनुमानगढ़ी के महंत राजू दास आपस में भिड़ गए। इस दौरान योगी सरकार के दो मंत्री और भी मौजूद थे। डीएम और महंत के बीच हुई तीखी नोकझोंक के बाद राजू दास के गनर को हटा दिया गया है, जिसके बाद महंत राजू दास ने सीएम योगी से मुलाकात। तो महंत राजू दास और अयोध्या के डीएम नीतीश के साथ कहासुनी हुई, नोकझोंक हुआ और इसमें राजू दास के गनर को हटा दिया गया, जिसको लेकर राजू दास ने जान को खतरा बताते हुए शिकायत की है और उन्होंने कहा कि मेरी जान को लगातार खतरा बना होता है, ऐसे में गनर हटाए जाने के बाद दुर्घटना की संभावना और भी बढ़ जाती है। इसके नाते कुछ अधिकारियों को अभी भी दिक्कत है, समस्या है। मुझको लगता है कि अभी भी उस मानसिकता के अधिकारी हैं जिनको मोदी जी और योगी जी अच्छे नहीं लगते हैं। दुखद था हमारी सुरक्षा हटाए जाना और प्रशासन ने हमारी सुरक्षा को हटाया है, ये दुखद है, अति निंदनीय है। सिर्फ जनता की बात कर देना और हिंदुत्व की बात करना, बीजेपी के लिए लड़ना, बीजेपी के लिए झगड़ना, मोदी जी के लिए काम करना, योगी जी के लिए काम करना, मुझको लगता है ये कुछ अधिकारियों को अच्छा नहीं लगता है। इसके नाते सुरक्षा व्यवस्था हटाई गई हमारी, हमारे साथ कभी भी अप्रिय घटना हो सकता है। इसके नाते मैं उच्च स्तरीय अधिकारी से निवेदन करता हूं कि सुरक्षा बहाल करें और ऐसे अधिकारियों के खिलाफ। तो इसी के साथ खबर दिनभर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों को देखने के लिए देखते रहिए इंडिया वॉइस। नमस्कार।